فالحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين المتين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرہ ہیں کلی جس میں حسین اور حسن پھول درود پاک محبتوں کے ساتھ باواز بلند بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن الجمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ اس نیت کے ساتھ پڑھئے وچار دھارا کے ساتھ پڑھئے اس سوچ کے ساتھ پڑھئے یا رسول اللہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی ہم بھی تو کہیں ہم نے بھی مدینہ دیکھ لیا باواز بولن اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیر محبت سے باواز بولن بلغ اللہ بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن الجمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ میرے پیر مرشد فرما رہے ہیں اس نیت کے ساتھ پڑھئے کہ اللہ پاک اس پڑھنے کی برکت سے پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں سب کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت ہو جائے باواز بولن صلی اللہ علیہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیہ یا سید نہ مومن ہے نہ مومن کی امیری راہ صوفی گئی روشن ضمیری خدا سے پھر وہی قلب و نظر مان نہیں ممکن نبیری بے فقیری اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی عزا اور مجاہد کی عزا اور حضور عارض الاولیاء اور ان کے خانوادے کا ایک ایک بچہ یہی پیغام دیتا تھا یہی پیغام دے رہا ہے اور یہی پیغام زندگی کے آخری سانس تک دے گا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں لگنا چاہیے کہ سیدوں کی دیوانے بیٹھے ہیں یہاں سے وہاں تک ہاتھوں کو اٹھائیے ایک آواز میں کہیے یا حسین زور سے کہیے یا حسین یا حسین کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں منبر پاک پہ میرے مرشد خلافت میرے پیر و مرشد سیدی سرکار عرض الاولیاء جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے جو آئینے کو بھی حیرت میں ڈال دیتا ہے کسی کسی کو خدا یہ جمال دیتا ہے تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کرنی اگر تو تک لے تو دوزخ بہار ہو جائے حضرات منبر پاک پہ ایسے ایسے بابرکت لوگ بیٹھے ہیں جن کو چومنا بھی ثواب ہے دیکھنا بھی ثواب ہے بلکہ تنہائیوں میں ان حضرات کے بارے میں سوچنا بھی ثواب ہے یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ میخانہ ہے بس میں جم نہیں ہے یہاں کوئی کسی سے کم نہیں ہے بعض الفقہا استاذ الاساتذہ حضرت علامہ بالفضل اولانا مفتی قوم و ملت بدر عالم نام بھی بدر عالم ہے ہیں بھی بدر عالم محبت کے ساتھ کہہ دو یا حسین ہمیں یار ڈاکٹر بھی ہونا ضروری انجینئر بھی ہونا ضروری فلسفر بھی ہونا ضروری مگر یاد رکھیے شریعت پہ دین پہ ملت پہ قرآن پہ نبی کی ناموس پہ صحابہ کی شان پہ یہ اہل بیت کی عظمت پہ اگر کوئی انگلی اٹھائے گا بچانے والے یہی لوگ ہیں اپنے علماء سے قریب رہیے ان کے قدموں سے لگے رہیے اوالا حضرت کے شعر کا مصداق بن جائیے کہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
सुभान अल्लाह। बोलो, कब तक नहीं बोलोगे? जुल्म को जुल्म बोलो, सियाही को सियाही बोलो, सफेदी को सफेदी बोलो, कुफ्र को कुफ्र बोलो, ईमान को ईमान बोलो, जालिम को जालिम बोलो, आदिल को आदिल बोलो। खामोश रहोगे, मिटा दिए जाओगे, जबान बंद रहेगी, चुन चुन के मारे जाओगे। हमें तुमने देखा नहीं, अबू जहल नबी की बारगाह में पहुंचा। बड़ा पुराना वाकया है, मगर चिश्ती के स्टाइल में सुनिए। कहता है मोहम्मद, कहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है, बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है, बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है। नबी पाक ने मुस्कुरा के फरमाया, अबू जहल तू वाकई जहालतों का बाप है। अच्छा बता, मैं बता दूं कि तेरी मुट्ठी में क्या चीज है, या जो शह तेरी मुट्ठी में है वो बता दे कि मैं कौन हूं। उसने सोचा कि मैंने सवाल किया था सीधा, मुसलमानों के पैगंबर ने कर दिया उल्टा। मैं ये पूछना आया था कि मेरी मुट्ठी में क्या है, बता देते मेरी मुट्ठी में क्या है, मगर मुसलमानों के पैगंबर ने इसको उल्टा कर दिया। कभी कंकर भी बोलता है, कभी पत्थर भी बोलते हैं, कभी मिट्टी भी बोलती है, मगर उस तालीम को ये पता नहीं है कि ये वो शान का वसूल है। ये ऐसी शान के मालिक है कि बरेली के इमाम कहते कि खालिक के कुल ने आपको मालिक के कुल बना दिया, दोनों जहां है आपके कब्जे इख्तियार में। ये वो मुस्तफा है कि बरेली के ताजदार के शहजादे ताजुशरिया सीना ठोक के कहते हैं कि जहां पानी अदा कर दे भरी जन्नत ही बा कर दे। नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं बता दूं कि तेरी मुट्ठी में क्या है, या जो शायद तेरी मुट्ठी में है वो बताए मैं कौन हूं। अच्छा ये भी हो सकता है क्या? अच्छा ये सही बता दे कि आप कौन है, आपकी शान क्या है, आपकी पहचान क्या है, आपकी शनाख्त क्या है। मेरे रसूल ने, पैगंबर आजम ने, नबी के कौनैन ने इशारा किया कुफ्र की मुट्ठी में, अबू जहल की मुट्ठी में। कंकरियों ने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। आप भी झूम के कह दो ला इलाहा, जोर से बोलो, जोर से ला इलाहा मुहम्मद। और जब मुट्ठी में कंकरियों ने कलमा सुनाया, अबू जहल को बड़ा गुस्सा आया। अच्छा चुन के लाया मैं, उठा के लाया मैं, छुपा के लाया मैं, बोली रसूल की, कलमा मुस्तफा का, बात सरकार की। नाराज होकर उसने कंकरियों को नबी के कदमों में डाल दिया। कंकरियों ने मुस्कुरा के अबू जहल से यही कहा होगा, एलाने वाले तेरा बड़ा शुक्रिया, उठा के कहीं से भी लाया, मगर डाला मुस्तफा के कदमों में, डाला रसूल के कदमों में, डाला पैगंबर के कदमों में, पुरखा शरीफ में, जामियतुल महबूबिया असरारिया के वसी अरीज ग्राउंड में, सरकार असरारुल औलिया और सरकार महबूब मिल्लत के उससे पाक में। आने वालों चिश्ती को बोलने की इजाजत दो, वो कंकरी चीख चीख के कह रही है। खामोश रहोगे कैद में रहोगे, खामोश रहोगे बंदे रहोगे, खामोश रहोगे मुट्ठी में रहोगे, बोलोगे रिहा हो जाओगे, बोलोगे आजाद हो जाओगे, बोलोगे रिलीज हो जाओगे। और बोलने की वजह से अगर मारे भी गए तो जमीन पे रहोगे, तो लोग गाजी कहेंगे, कट जाओगे तो शहीद इस्लाम कहेंगे। तकबीर, नारे रिसालत, दारुल उलूम महबूबिया असरारिया, फैजाने हुजूर असरारुल औलिया, फैजाने हुजूर महबूबुल औलिया। दोनों अनमोल रतन एक साथ ही आ रहे हैं, हबीबुल्ला भी हैं, जल आबिदीन भी हैं। मोहब्बत के साथ दोनों हाथों को उठाइए, इमाम हुसैन का नारा बुलंद कीजिए, या हसन, आपकी आवाज ऊंची हो, या हसन, या हुसैन, या हसन, या हुसैन। मिंबर पाक पे ऐसे ऐसे हस्तियां विराजमान हैं,
इनके सामने ज्यादा देर तक बोलना ये ठीक नहीं है। मैं वक्त का पाबंद हूँ। हजरात कुरान कहता है फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा। और चर्चा हो रहा है, अब्दुल कादिर का चर्चा हो रहा है, गरीब नवाज का चर्चा हो रहा है, ये बख्तियार काकी, बाबा फरीद गंजे शकर, महबूब इलाही, साबिर करियरी, हाजी अली बुखारी, मखदूम के चौचा, मखदूम लाफा, मखदूम पनवा, सरकार आला हजरत, मुफ्ती आजम हिंद, हुजूर हाफिज मिल्लत, हुजूर बुरहान मिल्लत, हुजूर मुजाहिद मिल्लत, इनका चर्चा हो रहा है, असरा सफी सरकार का चर्चा हो रहा है, महबूबुल औलिया का चर्चा हो रहा है। इन्होंने 20 साल तक, 30 साल तक, 40 साल तक, 50 साल तक अल्लाह का जिक्र किया। अब अल्लाह की अता से, अल्लाह के कलम से जब तक जमीन और आसमान रहेंगे इनका चर्चा होता रहेगा, इनका जिक्र होता रहेगा, इनका परचम उड़ता रहेगा। सुभान अल्लाह। आज के माहौल में अपने ईमान की हिफाजत के लिए उलमा के करीब आइए, सात आठ के करीब आइए, उन लोगों के करीब आइए जिनका सीना नबी की मोहब्बत का मदीना है और जिनकी जिंदगी का एक ही मकसद है कि मुस्तफा का दीन सारी कायनात में गालिब हो जाए, मुस्तफा का कलमा हर बशर की जबान पे हो। आज के जलसे में हुजूर अलीजुल औलिया ने यही पैगाम दिलाने की कोशिश की है कि हालात कैसे भी हो, सीना ठोक के हिंदुस्तान की हर सड़क पे, हर मोड़ पे, हर बाजार में, चौक में, अगर कोई कहे हम ये हैं, कोई कहे हम ये हैं, कोई कहे हम ये हैं, तो ऐसा से कम तरीका शिकार मत होना, इन भावना का शिकार मत होना, करबला को निगाह में रख के सीना ठोक के कहना हम भी हसनी है, हुसैनी है, हम भी कादरी है, हम भी मोइनी है। अवाला हजरत का ये शेर हमेशा जहन में रखना कि जान है इश्क मुस्तफा, रोज खुजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा नाजे दवा उठाए। दीन की तबलीग कैसे होगी? तलवार के जरिए बिल्कुल नहीं, बमों के जरिए बिल्कुल नहीं, ये इस्लाम का मिजाज ही नहीं है। बल्कि मैं उलमाए किराम के कदमों को चूम के बड़े प्यार से आपसे कहना चाहता हूँ कि आज के हालात में, आज के जो हालात हैं, उस सिस्टम को अपनाना होगा जो सिस्टम गरीब नवाज का है। लाइक के बोलिए ख्वाजा का दामन, जो छोड़ देंगे उनका क्या है, वो कहीं भी जाए हमें उनसे मतलब नहीं, मगर मोहब्बत के साथ ख्वाजा का दामन, पीछे वाले भी ख्वाजा का दामन, और जोर से ख्वाजा का दामन। हिंदुस्तान में जो हालात बन गए या बना दिए गए, इससे निपटने के लिए गरीब नवाज के तरीके तबलीग की जरूरत है। अब डांट के नहीं, चिल्ला के नहीं, बल्कि मोहब्बत का प्याला पिला के, मोहब्बत की शराब पिला के, मोहब्बत का जाम पिला के अहले वतन को यह बताना होगा कि हमारे खिलाफ साजिशें की गई हैं, हमें बदनाम किया गया है। इस्लाम वो नहीं है जो टीवी में बताया जाता है, इस्लाम वो है जो हम तुमको दिखा रहे हैं। और देखो इस्लाम कैसा है, हिंदुस्तान में दिन की तबलीग हुई कैसे, गरीब नवाज को देखो, मोहब्बत से हाथों को उठाओ या हुसैन, और झूम के बोलो या हुसैन। सरकारी गरीब नवाज रजी अल्लाह तआला नो की जबान अरबी है या फारसी है, हिंदुस्तान वालों की जबान हिंदी है, संस्कृत है, मगर गरीब नवाज का स्टाइल देखिए, गरीब नवाज का तरीका देखिए। सरकारी गरीब नवाज हिंदुस्तान में आए, किसी इलाके से गुजर रहे, साथ में मुरीदीन भी हैं, एक बुढ़ा, उसकी बीबी ज़ईफ़ा मकान के बाहर बैठे हैं, चेहरा देख के लग रहा है परेशानी के आलम में है, कुफर की गंदगी में है। गरीब नवाज का दिल जो मदीना मदीना है, जो साहबे कश्फ है, समझ गए टेंशन क्या है, प्रॉब्लम क्या है, विपता क्या है, परेशानी क्या है, देखा। और जब उन लोगों ने गरीब नवाज का चेहरा देखा, सोचने लगे कि इंसान है कि देवता, हमने आज तक इतना हसीन आदमी देखा ही नहीं, इतना हसीन आदमी देखा ही नहीं, आंखें हैं,
वाह पेशानी है, वाह अरिज़ो रुखसार है, वाह कदो कामत है, वाह ऐसा लग रहा है कोई नूर का पैकर है। वो देखते रहे कुछ बोलना चाहते हैं मगर जबान गुंगे हो गई। हजरत गरीब नवाज ने इशारे से पानी मांगा, बुड्ढा उठा मिट्टी के लोटे में उसने पानी दिया। गरीब नवाज की तबलीग करने का तरीका देखो, आज के हालात में इसी स्टाइल की जरूरत है। सोच समझ के कदम उठाइए, डरना भी नहीं है मगर हिकमत का दामन भी नहीं छोड़ना है। हजरत गरीब नवाज ने वजू करना शुरू किया, हाथ धुला। बुड्ढे ने कहा ये तो हम भी धोते हैं। कुल्ली फरमाई का ये तो हम भी करते हैं। जब नाक में पानी लिया बोला अच्छा ये नया है। गरीब नवाज ने चेहरा धुला, ये तो हम भी करते हैं। हाथ धुला ये तो हम भी करते हैं। मगर जब मसा फरमाया अच्छा ये भी नया है। पैर मुबारक को धुला। गरीब नवाज को ये भी पता है कि इस बुड्ढा बुढ़िया के घर में 22 साल का नौजवान बेटा है जो पैदाइशी मजदूर है। हाथ है मगर काम नहीं करता, पैर है मगर काम नहीं करते, आंखें हैं मगर देखता नहीं, कान है मगर सुनता नहीं, दिमाग है मगर सोचता नहीं, कान है मगर सुनता नहीं। जिंदा लाश है, जिंदा लाश। एक दोस्त का लोथड़ा है, हाथ है, पैर है, वजूद है मगर सुन माजूर है। गरीब नवाज को सब पता है। ये रोशनी मदीने से मिली, ये ताकत मदीने से मिली। वजू करने के बाद इशारे में बताया जो पानी मैंने बचा दिया है ना, घर में जो बेटा है ना उसको पिला देना। और गरीब नवाज लोटे का पानी देके आगे बढ़ गए। उस बुड्ढे ने गरीब नवाज का चेहरा देखा था, वो सोच रहा था कुछ हो ना हो मगर ये चेहरा किसी झूठे का नहीं हो सकता। बीवी अंदर गई उसकी, उसका 22 साल का बेटा बिस्तर पे पड़ा है। ज़ईफा ने आत्मविश्वास के साथ उस पानी के लोटे को जैसे ही उसके मुंह को खोला और डाला, वो खिलाती है तो खाता है, पिलाती है तो पीता है, हाथ धुलाती है तो धोता है, उठाती है तो उठता है, बिठाती है तो बैठता है। उस माँ ने उस मजबूत बेटे के मुंह में जैसे ही गरीब नवाज के बचे हुए वजू का पानी डाला, अचानक उसके कानों में आवाज आई अम्मा। उसको बड़ा ताज्जुब हुआ, किसी पड़ोस में बेटे ने अपनी माँ को पुकारा होगा, कहीं उसे आवाज आई होगी। फिर दोबारा आवाज आई अम्मा। और जब उसने गौर किया तो पुकारने वाला कोई और नहीं, उसका अपना बेटा है। कहता माँ मैं बोल सकता हूँ, माँ मेरा हाथ भी काम कर रहा है, माँ मेरी आंखें भी काम कर रही हैं, माँ मेरे कान भी काम कर रहे हैं, माँ मेरे पैर भी हिल रहे हैं, माँ मुझे ताज्जुब हो रहा है, मैं ख्वाब देख रहा हूँ या जग रहा हूँ, मेरा वजूद जो साकित तो जामित था अब हरकत कर रहा है। माँ को भी ताज्जुब है, उसने अपने शौहर को आवाज दी जल्दी आइए, चमत्कार हो गया, अनहोनी हो गई, जो हमने सोचा भी नहीं था वो हो गया है। आने वाले ने पता नहीं कौन सा पानी पिलाया है, बच्चे में जिंदगी की रमक दौड़ गई है कि देख सकता है, बोल सकता है, पकड़ सकता है, चल सकता है, सुन सकता है, समझ सकता है। बेटा कटिया से उठा, 22 साल के बाद वो उठा है, हाथ काम कर रहा है, पैर काम कर रहे हैं, जबान काम कर रही है, आंखें देख रही है, बच्चा भी बाहर निकला है, मियां बीवी भी बाहर निकले हैं। गरीब नवाज कशा कशा आगे बढ़ रहे, आवाज देता वो जाने वाले ठहर जा, दौड़ के करीब गए और कहते बाबा आप हो कौन? अरे झूम के बोलो या हुसैन, झूम के बोलो या हुसैन, आप हैं कौन? मुस्कुरा के फरमाया मैं अब्द मुस्तफा हूँ, अब्दुल्ला हूँ, मैं अब्द मुस्तफा हूँ। अब खुदा हो नहीं, अब कोई देवता हो नहीं, मैं एक आम इंसान हूँ। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका खुदा कौन है? रब है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बूढ़ा आगे बढ़ा, बीवी आगे बढ़ी, बच्चा आगे बढ़ा। बूढ़ा कहता हमने कहां कहां माथे टेके, कहां कहां पूजा की, कहां कहां अर्चना की, कुछ नहीं हुआ, मगर आने वाले तूने एक लम्हे में इनकलाब पैदा कर दिया है। अब देर मत करो, आज बड़ा
आपके कलमा पर आओ, जब आप इतने अच्छे हैं तो आपके नाना मुस्तफा कैसे होंगे, रसूल खुदा कैसे होंगे। इसी तरकीब से मोहब्बत की बोली बोल बोल के, मोहब्बतों की निगाह डाल डाल के हमें पूरी दुनिया में ऐसी दूसरी तारीख नहीं मिलती कि किसी मर्द कामिल ने, किसी मर्द कलंदर ने अपना चेहरा दिखा के अपने खिलाक से अपनी मोहब्बत से 90 लाख को कलमा पढ़ाया है। अगर वो कोई है तो अताए मुस्तफा है, अगर कोई है तो गरीब नवाज है, अगर कोई है तो हसनी चांद है, अगर कोई है हुसैनी दूल्हा है, अगर कोई है तो हुजूर अलीजुल औलिया के जद्दे आला है। आज के उलमा को मुबल्लिगीन को इसी तरीके पर चलते हुए मोहब्बत का पैगाम देते हुए इस्लाम के पैगाम को जमाने में आम करने की जरूरत है। हुजूर अलीजुल औलिया के इस जद्दे आला जिनको पूरी दुनिया गरीब नवाज कहती है उनके बारे में हुजूर मुहद्दिस आजम ने सीना ठोक के कहा था, तेरे पाए का ना हमने कहीं पाया ख्वाजा, तू जमीन वालों पे अल्लाह का साया ख्वाजा, मकर शैतान से मुरीदों को बचा लेते हो इसलिए पीर तुम्हें अपना बनाया ख्वाजा, मेरी कश्ती अभी तूफान से निकल जाएगी, एक जरा मैंने जो आवाज लगाया ख्वाजा। मसलक गरीब नवाज, मसलक इमाम अहमद रजा, इसी मसलक की तल जमानी ये जामिया करता है। मेरे पीरो मुर्शिद खानकाह में जहाँ बैठ के तरीकत का जाम पिलाते हैं, वही मदरसा कायम करके शरीयत का भी पैगाम देते हैं और जमाने को ये बताते हैं कि शरीयत जरूरी है, जब तक शरीयत पे अमल नहीं होगा तरीकत कितों से भी तुम वाकफियत हासिल नहीं कर सकते। इंशाल्लाह जिंदगी रहेगी फिर मुलाकात होगी, बस ये दुआ है। मैं जाते जाते इन उलमा किराम खुसूसियत के साथ यहाँ ले रसूल के मुतअद्दिद अफराद मौजूद हैं, मेरे शेख के खानवादे का बच्चा बच्चा, ये लोग ऐसे हैं जिनके बारे में आप क्या हो मैं क्या हूँ। बरेली के इमाम ने कहा था, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। मैं आपसे मुल्तमिस हूँ कि दुआ कीजिए अल्लाह ताला हिंदुस्तानी मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, खुसूसन हमारे उलमा की हिफाजत फरमाए। एक वो मर्द कलंदर जिसने कुफरे के ताबूत पे कील ठोकी है, नाम जिनका मुफ्ती सलमान अजहरी कादरी है, उनके बारे में दुआ कीजिए अल्लाह सुवजल सादात किराम की बरकतों से, इन उलमा की बरकतों से मेरे हजरत को कैद गम से आजादी अता फरमाए। इस शेर के साथ मैं आपसे विदा होता हूँ, यही है आरज़ू, तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इस्लाम जिंदाबाद, मसलक आला हजरत पाइंदाबाद।